दोस्तों, इंग्लैंड के एक व्यक्ति की छींक रोकने की वजह से जान चली गई। उसकी एक्सरे रिपोर्ट में पता चला कि छींक रोकने की वजह से उसके गले की नस फट गई थी। अक्सर कुछ लोग अपने आप को ज्यादा पढ़ा लिखा और सभ्य दिखाने के लिए अपनी छींक को जबरदस्ती रोकने की कोशिश करते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, छींक हमारे शरीर में प्रवेश करने वाले संक्रमण से बचने का एक प्राकृतिक तरीका है। छींक रोकने से जो दबाव आता है वह शरीर के अन्य अंगों जैसे कान, ब्रेन, गर्दन और डायफ्राम आदि को नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए हमें अपनी छींक कभी नहीं रोकनी चाहिए। जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।